राम राम दोस्त, मेरा नाम है रोहन और मैं स्टार्ट कर रहा हूँ नो जिम ट्रांसफॉर्मेशन का 15 दिन का सीरीज। सुबह 4 बजे उठ के जूता पहन के मुंह धुल के अपनी रॉकेट को लेके निकल गया ग्राउंड में। रास्ते में तो हवा बहुत ही अच्छी चल रही थी, पर ग्राउंड पहुंचा तो यहाँ पे पानी लगा था। साइकिल को खड़ा किया, फिर मैंने 2 राउंड दौड़ने के बाद मैं सीधा पहुंच गया पार्क में मैंने मारा सपाटा। 50 सपाटे मारने रेस्ट किया। फिर उसके बाद 50 पुशअप मारने के बाद मैंने देखा ये वेदर बड़ा अच्छा लग रहा था। फिर मैंने की बाइसेप की एक्सरसाइज। डंबल नहीं था मेरे पास, ईंट से मैंने मारा वर्कआउट। और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू, बाय।